नमस्कार माझा तुमचं सर्वांचं मनपूर्वक स्वागत तर एक फेब्रुवारी दोन हजार पंचवीस रोजी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन यांच्या माध्यमातून एक अर्थसंकल्प सादर करण्यात आलेला आहे या अर्थसंकल्पामध्ये शेतकऱ्यांच्या हितार्थ एक नवीन योजना आणण्यात आलेली आहे ही योजना शेतकऱ्यांना कशी हितकारक आहे ते त्यांच्याच माध्यमातून राज्यों की भागीदारी से प्रधानमंत्री धन धान्य कृषि योजना का शुभारंभ करेगी इस कार्यक्रम में मौजूदा योजनाओं और विशिष्ट उपायों के अभिसरण के माध्यम से कम उत्पादकता कम फसलों की बुआई और औसत में से कम ऋण मानदंडों वाले 100 जिलों को शामिल किया जाएगा इसका उद्देश्य है संवर्धित कृषि उत्पादकता दो फसल विविधता और सतत कृषि पद्धतियों को अपनाना तीन और ब्लॉक स्तर पर फसल कटाई के बाद भंडारण बढ़ाना चार सिंचाई की सुविधाओं में सुधार करना और पांच दीर्घ अवधि और लघु अवधि ऋण की उपलब्धता को सुविधाजनक बनाना होगा इस कार्यक्रम से एक दशमलव सात करोड़ किसानों को मदद मिलने की संभावना है हमसे कृषि में कम रोजगार का समाधान होगा और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में नई जान आएगी यह कार्यक्रम ग्रामीण महिलाओं युवा किसानों ग्रामीण युवाओं उपेक्षित और छोटे किसानों और भूमिहीन परिवारों पर ध्यान केंद्रित करेगा इसका विवरण अनुलंघन सौ में दिया गया है वैश्विक और घरेलू सर्वश्रेष्ठ पद्धतियों को शामिल किया जाएगा और बहु पक्षीय विकास बैंकों से उपयुक्त तकनीकी और वित्तीय सहायता प्राप्त की जाएगी पहले चरण में सौ विकासशील कृषि जिलों को शामिल किया जाएगा दलहन में आत्मनिर्भरता हमारी सरकार खाद्य तेलों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय खाद्य तिलहन मिशन को कार्यान्वित कर रही है हमारे किसानों के पास हमारी जरूरतों के लिए और इससे कहीं अधिक उपजाने का सामर्थ्य है दस वर्ष पहले हमने ठोस प्रयास किए थे और दलहनों में लगभग आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की थी किसानों ने 50 प्रतिशत तक फसल क्षेत्र को बढ़ाकर इसमें सहयोग दिया और सरकार ने खरीद और लाभकारी मूल्यों की व्यवस्था की थी तब से आय में वृद्धि और बेहतर आर्थिक क्षमता के साथ दलहनों की हमारी खपत में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है अब हमारी सरकार उड़द और मसूर पर विशेष ध्यान के साथ छह वर्षीय दलहनों में आगे निर्भरता मिशन प्रारंभ में दिया गया है। केंद्रीय एजेंसियों और ने पंजीकरण और इनसे करार करने वाले किसानों से अगले चार वर्षों के दौरान ये एजेंसियां इन तीन दलहनों की उतनी खरीद करने को तैयार रहेंगी जितनी उनके पास लाई जाएंगी अर्थ मंत्री संगित प्रमाण पीएम धनधान्य योजना ही योजना शेक है पत्र है योजना सा जवरपास पॉइंट सात करोड़ ही योजना लाभ देना है जवरपास ही योजना राब है छोटे उद्योग व इतर शतक मध्यम वर्गीय शेक आता किसान क्रेडिट कार्ड यांच्या माध्यमातून जवळपास सात पॉईंट सात करोड शेतकऱ्यांना अल्पवधीचे ऋण म्हणजे कर्ज हे तीन लाखावरून पाच लाखापर्यंत हा कर्ज दिले जाणार आहे केसीसी म्हणजेच किसान क्रेडिट कार्ड यांच्या माध्यमातून ही रक्कम वाढवण्यात येणार आहे अर्थसंकल्प पर संगीतले विविध योजनाजि थोड़ी कत धमाए ते जानूँगे योजना मंजे पीएम धनधान्य योजना दुसरी मंजे दाये मध्य आत्मने दो भारताला बोर्डना सचि मिशन बोर्ड और काम करना सरकार तूर उड़ी मसूरड़ा जोड़े ही उत्पन्न होए ते जोड़े एमएसपी और ती खरेद बंद झालेले प्लॅन पुन्हा सुरू करणार या याबद्दलचाच आज एक महत्वाचा अपडेट आज आपण घेऊन आलेलो होतो ही माहिती तुम्हाला अवश्य उपयोगी पडेल ही आशा करतो पुन्हा भेटूयात अशाच नवीन व्हायचं तोपर्यंत या चॅनलवरती हो तुम्ही नवीन असाल तर या चॅनलला नक्की सबस्क्राईब करा या चॅनलला नक्की सबस्क्राईब करा जेणेकरून अशा नवनवीन व्हिडिओची माहिती तुम्हाला वेळोवेळी त्याबद्दलचा नोटिफिकेशन वेळोवेळी मिळत राहील पुन्हा भेटूयात अशाच नवीन व्हायचं तोपर्यंत या चॅनलला नक्की सबस्क्राईब करा पुन्हा भेटूयात धन्यवाद